अमेरिका में बर्फानी तूफान के बाद 6 शिमाली मशरकी रियासतों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, डेलावेयर, रोड आइलैंड, केंटिकेट और मैसाचुसेट्स में हंगामी हालात नाफिज कर दिए गए। बर्फानी तूफान के बायस 5 करोड़ 40 लाख अफराद के लिए अलर्ट जारी कर दिया गया। 3,500 परवाजें मनसूख और 15,000 से ज्यादा ताखीर का शिकार हैं। न्यूयॉर्क सबसे ज्यादा मुतासर है, जहां स्कूल बंद कर दिए गए। न्यूयॉर्क सिटी में 18 से 24 इंच और बाज़ इलाकों में 28 इंच तक बर्फबारी की पेशगोई की गई है।